तेरी अकड़ में कुछ इस तरह तोड़ूंगा, यकीन कर मेरी जान, मैं तुझे कहीं का नहीं छोड़ूंगा। शरीफ तो हम बचपन से थे, पर क्या करें, दिल तोड़ना लड़कियों ने सिखाया और हड्डियां तोड़ना यारों ने। अपने और दुश्मन दोनों ही जख्म देने लगे, पर पता है दोनों में फर्क क्या है? अपनों का दिया जख्म कभी भरता नहीं। और ये दिल विल टूटने का तो सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि हम प्यार ही नहीं करते किसी से खुद के अलावा। एक वक्त था मैं ठुकराया गया था, आज वही लोग करीब आने की बेकार कोशिश कर रहे हैं। हम किसी के दम पे नहीं उड़ते, हमारा अपना नाम ही काफी है। तुम अपनी अच्छाइयों में मशहूर रहो, हम बुरे हैं, हमसे दूर रहो। गर्लफ्रेंड तो मैं ही बना लूं, पर वो क्या है ना, तुम्हारे भाई को नागिन पालने का शौक नहीं है। बस इसी बात का घमंड है वे, कि सेटिंग ना होने के बाद भी हम हमेशा ऑनलाइन रहते हैं। चल हट निकल मेरी जिंदगी से, तेरी जैसी बहुत आई, तेरी जैसी बहुत गई मेरी जिंदगी से। सारे पेज ढीले कर दिए।